है कोरोना वायरस चल रहा है, इसमें हमें अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाना चाहिए और उसके लिए हम आपको काढ़ा बनाने की विधि बताने जा रहे हैं। तो काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए 4 बड़ी इलायची और थोड़े से तुलसी के पत्ते, 1 दालचीनी, आधा चम्मच काली मिर्च और थोड़ी सी अदरक और 2 गिलास पानी। अब मैं आपको इसके बनाने की विधि बताती हूँ। ये हमने अपने 2 गिलास पानी को उबालने के लिए रख दिया है। अब हम इसमें इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। ये हम क्रश किया हुआ जिंजर डालेंगे, ये तुलसी के पत्ते, दालचीनी, आधी चम्मच इलायची हमने ली थी वो हम इसमें डालेंगे, काली मिर्च और ये 4 इलायचियाँ हमने क्रश कर ली हैं वो डालेंगे, बड़ी इलायची। अब हम इसे बॉईल करेंगे और ये जब आधा रह जाएगा तो बिल्कुल सही हमारा सब कुछ इसमें जो भी हमने इंग्रेडिएंट डाला है उसका सब कुछ मिक्सचर उसमें एब्जॉर्ब हो जाएगा और ये काढ़ा बनने के तैयार हो जाएगा। हमें कम से कम इसे 20 मिनट्स तक बॉईल करना है। ये देखिए हमारा काढ़ा उबल रहा है। इसमें सब कुछ बहुत ही फायदेमंद चीज़ें डाली हुई हैं। सब कुछ हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। तुलसी के पत्ते, अदरक, काली मिर्च, बड़ा इलायची और दालचीनी। अब क्योंकि ये बहुत ही कड़वा और तीखा होता है, बच्चे ज़्यादातर इसे पी नहीं पाते हैं, छोड़ देते हैं, तो हम इसमें एक काम और कर सकते हैं। हम इसमें या तो एक छोटा सा पीस गुड़ का डाल सकते हैं या फिर हम इसमें 1 चम्मच शहद डाल सकते हैं। मैं ज़्यादातर इसमें गुड़ डालती हूँ और इसके बाद बच्चे बहुत ही स्वाद से इसे पी लेते हैं। अभी हमें इसे और 10 मिनट पकाना है ताकि इसे इसमें सब कुछ मिल जाए और फिर हमारा काढ़ा तैयार हो जाएगा। ये देखिए मेरा काढ़ा बन चुका है, ऑलरेडी आधा रह चुका है, आधा हो गया है ये खौलते खौलते। अब मैं इसका गैस ऑफ करती हूँ। हम इसे स्टेन करते हैं। ये देखिए हमारा इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक तैयार हो चुका है। ये काढ़ा कोई भी पी सकता है, बच्चे हों बड़े हों, कभी भी सर्दी जुकाम में हम बच्चों को पिला सकते हैं। और वरना आजकल कोरोना से बचने के लिए इसे हम डेली भी पी सकते हैं। और इसमें कुछ भी ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं है, ये इसमें सिर्फ वही इंग्रेडिएंट्स पड़े हैं जो हमारे किचन में हमेशा मौजूद होते हैं। इन्हें हम डाल के रोज़ बना के अपनी फैमिली को पिला सकते हैं और सबकी इम्यूनिटी में हम मदद कर सकते हैं बढ़ाने के लिए। और इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो कि हमारी बॉडी को क्लीन करते हैं अंदर से और बहुत ही हेल्थ बेनिफिट्स हैं इसके। अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आया हो काढ़ा का तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। थैंक यू।